दूसरी गाड़ी देख रहे हो? अरे यार माधव भाई, मैं देख रहा हूँ आइशर प्रो 2119। पता है, ये गाड़ी काफी पावरफुल है। कोई से भी काम में लगा दो इस गाड़ी को। सीमेंट बैग ले जाओ, पेट्रोलियम टैंकर ले जाओ, FMCG ले जाओ, फ्रूट्स एंड वेजिटेबल ले जाओ, हर काम के लिए दोस्तों इस गाड़ी को बनाया गया है। इस गाड़ी के अंदर पता है इंजन कौन सा दिया है? 4 सिलेंडर का 3.8 लीटर का इंजन दिया है दोस्तों, 4 वोल्ट टेक्नोलॉजी के साथ में, जिससे पता है माइलेज भी अच्छा मिलता है। 6.5 से लेकर के 7 तक का माइलेज निकालती है गाड़ी। पता है तुमको कि नहीं है? अरे दादा, ये गाड़ी ले लो तब आपको पता चलेगा। इस गाड़ी की टेस्ट ड्राइव करने के लिए दोस्तों आप आज ही अपने शहर के निकटतम डीलरशिप पे जाएं, आइशर ट्रक की, वहां पे जाकर के गाड़ी को देखें, परखें, चलाएं और फिर बुक करें यार। और हमारे वीडियो को अपने दोस्तों में जरूर शेयर करें। इसका डिटेल वीडियो हमने बनाया है, चैनल को फॉलो कर लो, जाकर के देखना, है ना।